गाइस, आप सभी जानते होंगे कि टेक असिस्टेंट फॉर ब्लाइंड हमारे लिए हर साल और हर महीने कुछ ना कुछ लाता रहता है। तो इसी के हम एक गेम के बारे में आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि डाइस गेम टेक असिस्टेंट फॉर ब्लाइंड, इस गेम के बारे में हम बात करेंगे। ठीक है, तो गेम काफ़ी एक्सेसिबल है ब्लाइंड के लिए, तो इसीलिए वेबसाइट techassistantforblind.com पर विज़िट करते रहिए। techassistantforblind.com पर एक्सेसिबल गेम एक टूल्स है, वहाँ पर आपको ये गेम मिल जाएगा। और अगर आपको नहीं मिलता है तो हमारे व्हाट्सएप चैनल पर आपको इस टूल्स की लिंक मिल जाएगी व्हाट्सएप चैनल पर। और व्हाट्सएप चैनल अबाउट पेज में आप लोगों के लिए अवेलेबल है, व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप सब अवेलेबल है। तो एक रिक्वेस्ट है दोस्तों आपसे छोटी सी कि वीडियो को लाइक की कमी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, 100% लाइक आना चाहिए, 100 लाइक तो ज़रूर होनी चाहिए वीडियो को। और हमें कमेंट भी करिए वीडियो कैसा लगा, और व्हाट्सएप चैनल पर लिंक चाहिए ना या नहीं चाहिए कमेंट कीजिए। फिर भी व्हाट्सएप तो हम व्हाट्सएप चैनल पर लिंक सेंड कर देंगे, फिर भी आप कमेंट करिए। ठीक है, तो फिर चलते हैं हम वीडियो की ओर। लेकिन चैनल को सब्सक्राइब कर देना दोस्तों नए हो तो, और नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर देना ताकि वीडियो अपलोड होते ही नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए और आप पहले वीडियो देखिए। तो हम गूगल क्रोम को ओपन करेंगे अपने फ़ोन में। क्रोम पर हमारे पास वेबसाइट खुली है ये, तो देखते हैं हम क्या क्या ऑप्शन है यहाँ पर। देखते हैं देखिए यहाँ पर टेक्स्ट है उसका, आगे चलेंगे न्यू टैब, सी टैब, लेकिन ये अभी हम ये नहीं देखते ये, क्योंकि ये हमारे यूज़ में नहीं आने वाले, इसलिए हम बढ़ते हैं आगे ज़्यादा। देखिए डाइस गेम हेडिंग में सिलेक्ट नंबर ऑफ चांसेस, जैसे कि आप कितने टर्म्स खेलना चाहते हैं। देखिए हमने 6 टर्म का ये क्या चूज़ करके रखा है, फिर भी हम आपको बताते हैं। क्लिक किया हमने इसमें, देखिए यहाँ पर भी आपको 12 टाइम मिलते हैं, 18 टास्क मिलते हैं, 24 टाइम मिलते हैं, 30 मिलते हैं और 6 मिलते हैं। तो हम आपको 12 का खेल के बताते हैं भाई। तो हमने ये कर दिया, अब हम आगे स्टार्ट गेम पर क्लिक करेंगे। स्टार्ट गेम पर क्लिक करते आपको एक साउंड सुनाई देगा, देखिए। फिर बाद में हमको फिर और आने में देखिए चांसेस 12 है हमारे, 0 कंप्यूटर स्कोर 0 है, नंबर स्कोर 0 है हमारा। स्पिन पे क्लिक करना है, फिर हम देखिए मेरा जो है तो गॉट 1 आया है, कंप्यूटर 3 आया है, और खेलते हैं। हम चांसेस देखते हैं, हमारे 7 चांसेस हमारे। कंप्यूटर स्कोर 20 है, हमारे स्कोर 19 है, मतलब हम 1 पॉइंट पीछे है अभी कंप्यूटर से। देखते हैं
तो हम 2 पॉइंट आगे निकल गए कंप्यूटर से। स्पिन पे क्लिक करेंगे। देखते हैं अब चांसेस। 3 बाकी हमारे चांसेस। हमारा स्कोर 31 है, हम फिर से पीछे हो गए और कंप्यूटर का स्कोर 33 है। 3 चांसेस हमारे पास। स्पिन करेंगे। देखिए दोस्तों, फाइनली हम जीत गए, हमारा गेम कंप्लीट हो चुका है। तो कैसा लगा आपको हमारा गेम जीतना, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हाँ, इस गेम में आप 30 टर्न में भी खेल सकते हैं, 24 में भी खेल सकते हैं, 18 में भी खेल सकते हैं, 12 में भी खेल सकते हैं और 6 में भी खेल सकते हैं। मतलब ये है कि चांसेस आपको कितने आना चाहिए, कितने चांसेस आपको यहाँ पर आना चाहिए वो यहाँ पर है। ठीक है, तो इतना ही बस आज की इस वीडियो में था। हमारा समझाने का तरीका आपको अगर पसंद आया हो तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। हाँ, वीडियो को लाइक करके ही जाए, और चैनल को नए हो आप तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। ऐसे यूज़फुल वीडियोस हमारे चैनल पे आती रहती है, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अबाउट पेज में ग्रुप अवेलेबल है, वहाँ से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। मैं धन्यवाद, चलिए मिलते हैं किसी और अगली वीडियो में। जब तक के लिए थैंक यू। थैंक यू।